मेरा नाम कृति है। जय श्री राम। राम राम जी। कृति जी, आपको कैसा लगा? भोजन भंडारे की व्यवस्था कैसी रही? यहाँ की जो व्यवस्था थी बहुत अच्छी थी, और मैं ये जो आपके रामपाल जी हैं, मैं इनका धन्यवाद करना चाहती हूँ कि उन्होंने यहाँ पे इतनी अच्छी व्यवस्था करके रखी। जो भी श्रद्धालु आते हैं इतने दूर से आते हैं, और वो जो यहाँ पे उन्होंने भोजन का किया हुआ है वो बहुत अच्छा यहाँ पे पूरा सिस्टम करके रखा स्वाद हुआ है। कैसा भोजन का? बहुत ही टेस्टी, बहुत। सबसे वाय का कोई चाय नहीं, चाय तो बहुत बढ़िया, हलवा भी बहुत बढ़िया था, और जो हमने अभी चने की दाल और वो मिक्स सब्जी खाई बहुत टेस्टी थी। धन्यवाद करती हूँ मैं उनका दिल से। कोई पैसा वैसा तो नहीं लिया? नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मैं तो ये कहती हूँ जो भी आए यहाँ पे वो सारे यहाँ पे आए, और अच्छे से सब कुछ, बैठने की व्यवस्था बहुत अच्छी है। हर एक चीज़ देखी जाए तो बहुत अच्छी व्यवस्था की।